करने वाली हूँ, हेयर ड्रायर की रिव्यू शेयर करने वाली हूँ, जो मैंने एक्चुअली लगभग 6 मंथ पहले, हाँ लगभग मैंने 6 मंथ पहले ही ईबे से ऑर्डर किया था। और मैंने लगभग उस टाइम कुछ सेल चल रही थी, तो लगभग मैंने 185 रुपीज़ में इसे परचेज किया था। तो पता नहीं लिंक उतने में आप लोग अवेलेबल होगा नहीं लोग होगा, बट मैंने 185 में लिया था। इसकी पैकेजिंग कार्गो पैकिंग देख सकते हैं, इसकी कार्गो पैकेजिंग है। मैं सभी भी इसी में रखती हूँ ताकि मेरा हेयर ड्रायर जो है ताकि इसमें अच्छे से रह सके, जो रखने से बिगड़ सकता है, खराब हो सकता है, इसलिए मैं हमेशा इसमें करके रखती हूँ। और ये काफ़ी अच्छे से रहता है इसमें। और ये 100 वॉट का है, जो फॉलोवर हेयर ड्रायर है। फिर ऐसे आपको एक नहीं रहेगा, आप लोग इसे फोल्ड कर सकते हैं। आप लोग का यूज है, आपका ये काफ़ी हैंडी है यूज़ करने के हिसाब से। अगर आप लोग अपने ट्रैवल के लिए तो आप लोग इसे बिल्कुल ऐसे फोल्ड कर सकते हो, ये बिल्कुल ऐसे फोल्ड होता है। Seen so many places, still don't know where I'm bound. Arizona desert, Colorado mountains, Arkansas out in Utah, Montana, Idaho, Red Tetons in Wyoming, Oregon, Evergreen, Rolling Hills, North Carolina, Kentucky and Tennessee. Been a long time traveling, rolling on from town to town. Seen so many places, still don't know where I'm bound. No matter how far I travel, I'll always find my way back home. When I start to feel my life unravel, I know I'm not alone. Thunderstorms in Oklahoma, winds sweeping down. वाटर में ऐसे नहीं कि आप लोग अभी इसके वाटर के साथ इसको मत रखते हैं, ऐसे इसमें मॉर्निंग दी रखी है, मैं इसे बिल्कुल फॉलो करती हूँ। फॉलो करते हुए आप लोग चाहो तो इसे परचेज कर सकते हो। मुझे डाइट काफ़ी पसंद है। तो लोग 180 हेयर ड्रायर, क्या आता है यार, क्रीम भी नहीं लेने जाओ Takes my breath away. Been a long time traveling, rolling on from town to town. Seen so many places, still don't know where I'm bound. Been a long time traveling, rolling on from town to town. I've seen so many places, still don't know where I'm bound. No matter how far I travel, I'll always find my way back home. When I start to feel my life unravel, I know I'm not alone. जल्दी नहीं किया करती, मुझे जल्दी इतना रश होता है कि मुझे जल्दी निकले हैं पेड़ को सुखा के जल्दी से निकलना है, तो तभी मैं इसे एकदम हाई पे डालती हूँ, वरना मैं ऐसे मीडियम पे जाकर मैं यूज़ किया करती हूँ। और ये तो मेरे साथ मेरा भाई भी यूज़ कर लिया करता है कभी कभी।
उसे घुटने को अपने बालों को यूज कर लिया करता है। सो अगर आप लोगों को मेरा ये रिव्यू पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। इस वीडियो को नीचे आप लोगों को सब्सक्राइब बटन मिला हुआ उसे जरूर दबाओ, उसे और उसके साथ में बेल घंटी होगी उसे भी जरूर दबाओ, ठीक है। और आपके इसके रिगार्डिंग और भी कोई अगर आप लोगों को जानना हो जो मैं इस वीडियो में आप लोग को नहीं बता पाई हूँ तो आप लोग मेरे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हो। तो कमेंट करके आप लोग पूछना, मैं उसका आप लोग पूरा कोशिश करूँगी कि मैं आप लोग अच्छे से आप लोग का रिव्यू आप लोग को बता सकूँ, आप लोग की हेल्प कर सकूँ। देखते हैं मैंने सभी फिल कर दिया और मैं सिर्फ इसमें डाल करके वापस में रख देने वाली हूँ। मैं रख देने वाली हूँ क्योंकि मुझे जब इसे इस्तेमाल काम करता है तो मैं इसे निकाल के यूज़ कर लिया करती हूँ। तो ये हमारा प्रोडक्ट। सो बाय बाय। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए सब्सक्राइब करना मत भूलना, सब्सक्राइब जरूर से कर देना। ओके बाय।